नमस्कार दोस्तों, भक्ति नगरी यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे सपने में नेल पेंट देखने का या नेल पेंट लगाने का क्या मतलब होता है, यह सपना हमें क्या संकेत देता है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, सपने में नेल पॉलिश देखना शुभ सपना होता है, सकारात्मक सपना होता है। यह सपना जिंदगी में खुशियाँ आने का संकेत देता है। अगर कोई अनमैरिड लोग सपने में नेल पॉलिश देखते हैं तो यह सपना जल्दी उनकी शादी होने का संकेत करता है। और अगर शादीशुदा लोग देखते हैं या फिर शादीशुदा महिला देखती है तो यह सपना उनके लिए पति का प्यार, आपके परिवार का प्यार और सहयोग मिलने का संकेत करता है। और अगर आप सपने में नेल पेंट करते हुए देखते हैं, या तो खुद लगाते हैं या फिर किसी और को लगाते हुए देखते हैं, तो यह सपना भी बेहद शुभ होता है। यह सपना संकेत करता है कि आपको आपके नौकरी में तरक्की मिलेगी। अगर आप कहीं भी नौकरी कर रहे हैं, कोई भी जॉब कर रहे हैं, तो आपको उसमें अवश्य ही तरक्की मिलेगी। इसके साथ ही यह सपना आपको आर्थिक लाभ होने का भी संकेत करता है। इसके अलावा जो लोग नौकरी नहीं करते हैं, जो भी रोज़गार करते हैं, कोई भी कार्य कर रहे हैं, तो उसमें उन्हें तरक्की मिल सकती है, आपको आपके कार्य में सफलता की प्राप्ति हो सकती है। और अगर आप सपने में नेल पेंट खरीदते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि आप अपने लिए खुशियां खरीद रहे हैं। यह सपना बहुत ही अच्छा सपना होता है। और अगर आप सपने में काला नेल पेंट देखते हैं तो यह सपना शुभ नहीं होता है। या फिर अगर आप नेल पॉलिश का शीशा टूटते हुए देखते हैं तो यह सपना भी शुभ नहीं माना जाता है। यह सपना धन हानि का संकेत करता है। लेकिन अगर आप सपने में लाल रंग का नेल पॉलिश लगाते हैं तो यह सपना बहुत ही अच्छा होता है, सुख और सौभाग्य का संकेत करता है। इसका मतलब है कि आपके ज़िंदगी में खुशियाँ आएंगी, सौभाग्य आपको मिलेगा। और अगर आप सपने में किसी भी कलर का नेल पेंट देखते हैं, ब्लैक नेल पेंट को छोड़ के कोई भी कलर का नेल पेंट देखते हैं या लगाते हैं, तो यह सपना बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और भी वीडियो देखने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल को दबाना ना भूलें। धन्यवाद। जय माता रानी।